ऐसा सिस्टम बनाना फिर भी डिफिकल्ट होगा, लेकिन एआई अगर बहुत अच्छे से लग गया तो एमआईएस वाले पे जो है ना लोग, ठीक है, जैसे कई लोग होते हैं ना, जैसे ये रूटीन टास्क वगैरह और थोड़ा बहुत ही नॉन रूटीन टास्क होता है, वो लोग तो जनरली बाहर हो सकते हैं अगर एआई रीच में आ जाए, विद इन रीच एज रिगार्ड एज मनी इज कंसर्न, ठीक है। अगर मनी रीच में आ गया ना ढंग से तो बहुत अच्छे से निकाल लेगा। गॉट इट? ओके, सो देखना प्लीज, देखना। AI is a research field that studies how to comprehend the intelligent human behavior on a computer. कुछ नहीं कह रहा, बस इतनी सिंपल सी चीज। The decisive objective of AI is to make a computer that can discover, catch and crack problems in parallel. जैसा ब्रेन सोचता है अपना, ठीक है, ह्यूमन ब्रेन जिस तरह से सोचता है उसी तरीके से सोचने पे मजबूर कराया जा रहा है किसको, कंप्यूटर को। The subject of artificial intelligence spans a wide horizon, dealing with various kinds of knowledge representation schemes, different techniques of intelligent search, various methods for resolving uncertainty of data and knowledge, different schemes for automated machine learning and many others. ठीक है, तो ये सिंपल सिंपल बात ही बोली इन्हें, ठीक है, पैटर्न देखना, लैंग्वेज प्रोसेस करना, ये सारी चीज, ठीक है। तो गूगल में भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, हाँ, कुछ कुछ लेवल पे काम करता है, ठीक है, जैसे कि ये रिकग्नाइज रखता है कि इंसान बार बार क्या सर्च करता है, तो उसको तुरंत तुरंत प्रॉम्प्ट देता है, ठीक है। तो ये सब क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का काम है, डेटाबेस में से ढूंढ ढूंढ के रखना, ऐसी चीज है जो यूजर बार बार एक्सेस करता है, ठीक है। जार्विस का एग्जांपल तो आपको पता ही है, वो फेसबुक के जो ओनर है उनका, मैं दिखा देता हूँ आपको उसका वीडियो भी, ठीक है। जार्विस के बारे में देखते हैं क्या करता है जार्विस। बता रहे इसकी डॉटर कुछ महीने पहले उठ गई, ठीक है। Jarvis, your Mandarin is so soothing. Shishi. Jarvis also helps me get ready in the morning. Fresh shirt. Fire in the hole. Hell yeah. Jarvis knows when to make me breakfast. Your toast is ready. All right. It's time for my call with Shrek. Can you get him on the video conference line? Setting up the VC room now. Remember to check on the AI guidance system for Aquila. One of the best things about Jarvis is it can recognize people at the gate, let them in automatically, and then just tell me about it. Mark, your parents are coming in. Thanks, Jeffrey. It's Jarvis. And Jarvis can play all of our favorite music. Hey, play us some good Nickelback songs. I'm sorry, Mark. I'm afraid I can't do that. There are no good Nickelback songs. Good. That was actually a test. Okay, how about just play some songs that our whole family likes? What? I'm a dad now. This is what I listen to. Jarvis also likes to join our family for playtime. Who should we tickle next? I think we should tickle Max. I'm also experimenting with other voices. Stop her! She's getting away! Do it now! And if I don't want to talk, I can just text Jarvis through a messenger bot that I built. My bad. So this has been pretty fun, but I need some more ideas for Jarvis, so leave them in the comments and I'll try to build some of them. All right, movie time, Jarvis. You got it, Mark. First, I need to teach you to make me some more popcorn. ये भी एक artificial intelligence का नमूना है, ठीक है? काफी advanced. Okay. देखना प्लीज, सम ऑफ द कमर्शियल एप्लीकेशंस फॉर एआई ऑफ एआई, एक मिनट में इसका फोकस सेट करते हैं, ऑफ एआई आर एज फॉलोज। इंटेलिजेंट वर्क एनवायरनमेंट दैट विल हेल्प यू कैप्चर द व्हाई एज वेल एज द व्हाट ऑफ
engineer design and decision making, exactly. Intelligent human computer interface systems that can understand spoken language and gestures and facilitate problem solving by supporting organization wide collaborations to solve particular problems. Or last kya bol raha hai, situation assessment and resource allocation software for users that range from airlines and airports to logistics centers. Abhi yahan pe fir airline aaya, fir logistics aaya. Ye highest level. ठीक है, हाँ exactly. ठीक है, ये तो future plan करेगा. Okay, then information retrieval. AI based intranet and internet systems that distill tidal waves of information into simple presentation. तो information का information में से सही, मतलब बहुत सारे information है, उसमें से भी सही information निकालने का काम भी करता है ये. ठीक है, required information का भी काम करता है. Okay, then natural language technology to retrieve any sort of online information from text to pictures, videos, maps and audio clips in response to English question. ये आपको information retrieval Google देता है ना, ad आते हैं ना, इसमें जाइए, फिर voice पे चलाइए, फिर बोलिए समाचार, तो news आएगा, बोलता है ना, हाँ तो voice recognition वगैरह वाला feature भी artificial intelligence ही था. ठीक है, देन डेटाबेस माइनिंग फॉर मार्केटिंग ट्रेंड एनालिसिस, फाइनेंशियल फोरकास्टिंग एंड मेंटेनेंस कॉस्ट रिडक्शन एंड मोर. ठीक है, तो ये सारी चीजें सब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से हो सकती है. तो डिसीजन लेने में काम आता है, इंफॉर्मेशन रिट्रीव करने में काम आता है, वर्चुअल रियलिटी क्रिएट कर रहे हैं, एक्सरे लाइक विजन एनेबल्ड by enhanced reality visualization that allows brain surgeons to see through intervening tissue to operate, monitor and evaluate disease progression. Okay, automated animation interfaces that can allow users to interact with virtual objects via touch. Okay, ये भी सब क्या artificial intelligence. आप touch कर रहे हो, actual में तो वो चीज है ही नहीं, but you are feeling it. Okay, this is what, this is AI. Okay, then robotics. Robotics भी पूरा क्या है? AI. Okay. नेक्स्ट सिस्टम क्या है? एक्सपर्ट सिस्टम. एक्सपर्ट सिस्टम अगेन कुछ इंपॉर्टेंट एरिया है, मुझे लग रहा है ये थोड़ा सा भी बचेगा डिस्कस करने का, आज नहीं हो पाएगा, 8:36 इज द टाइम. हाँ, तो सिंस आई हैव आल्सो टू गो टू द इंस्टीट्यूट और नालायक हूँ, तुम लोग लेट है, ठीक है, इस वजह से मैं पूरा तो नहीं करा पाऊंगा. देखते हैं हम एक्सपर्ट सिस्टम आज कर सकते हैं क्या. एक्सपर्ट सिस्टम हम फिनिश कर लेते हैं, ठीक है. ओके, एक्सपर्ट सिस्टम हम कर लेते हैं, बिकॉज यहाँ पे भी एक्सेस और प्रिविलेज कंट्रोल पे मेरा डिस्कशन इंपॉर्टेंट है. एक्सपर्ट सिस्टम, तो एन एक्सपर्ट सिस्टम, एक्सपर्ट सिस्टम के बारे में क्या बोल रहे हैं, इट्स अ कंप्यूटराइज्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम दैट अलाउज नॉन एक्सपर्ट्स टू मेक डिसीजंस कंपेरेबल टू दोज ऑफ एन एक्सपर्ट. ठीक है, एक्सपर्ट सिस्टम्स आर यूज्ड फॉर कॉम्प्लेक्स और इन स्ट्रक्चर्ड. अरे स्ट्रक्चर होगा नहीं तभी तो एक्सपर्ट रखा होगा तुमने. ठीक है कि यार ये तो तू ही कर सकता है, हम नहीं कर सकते. जैसे बोलते हैं ना स्पेशलिस्ट बैट्समैन, हाँ तो वो क्यों होता है, वो एक्सपर्ट होता है इसलिए. ठीक है, ओपनिंग स्पेशलिस्ट. ठीक है, इस तरह से. ओके, एक्सपर्ट सिस्टम्स आर यूज फॉर कॉम्प्लेक्स और इन स्ट्रक्चर्ड टास्क दैट रिक्वायर एक्सपीरियंस एंड स्पेशलाइज नॉलेज इन नैरो स्पेसिफिक सब्जेक्ट एरियाज. ठीक है, मतलब और लोग यहाँ से नॉलेज ला नहीं पाएंगे, कुछ ही लोग कर पाएंगे. अगेन कंपोनेंट्स क्या, नॉलेज बेस क्या होगा, पूरा का पूरा डेटाबेस जिसमें सारी नॉलेज रिलेटेड चीजें आप डाल रहे हैं. ठीक है, ओके, तो जितने भी आंसर्स निकल के आएंगे ना पुरानी प्रॉब्लम सॉल्व करके, वो सब का होंगे नॉलेज बेस में. देखो यहाँ पे दो चीजें, एक है डेटाबेस ऑफ फैक्ट्स डालते जा रहे हो. ठीक है, मतलब ये क्या है, डेटा, एक तरीके से डेटा, ये डेटा दे रहे डेटा से जो निकल के आ रहा होगा, पिछला भी डेटा सॉल्व होगा, वो सॉल्व होके क्या बना होगा, नॉलेज बेस. ठीक है, वो क्या बना होगा, सॉल्व होके नॉलेज बेस. ओके, नॉलेज बेस में भी नॉलेज भी दो टाइप की बताई है इन्होंने, रियलिस्टिक एंड ह्यूरिस्टिक. ठीक है, रियलिस्टिक समझना एक्सप्लिसिट, मन में रियलिस्टिक क्या समझना, एक्सप्लिसिट, और ह्यूरिस्टिक क्या समझना, टेसिट. ठीक है, देखते हैं. Realistic knowledge is that knowledge of a job domain that is extensively shared, मतलब easily articulated. ठीक है, और क्या बोल रहा है, characteristically found in textbook or journals, again easily articulated and frequently agreed upon by those knowledgeable in the meticulous field. Whereas heuristic knowledge is the fewer rigorous extra empirical supplementary judgmental knowledge of performance
In contrast to factual knowledge, heuristic knowledge is not often discussed and is principally individualistic. So वैसे ही 2000 में भी है ना कि generally resides in one individual और individual सोच पे depend करता है, context based है, ऐसा कुछ. It is the knowledge of high quality put into practice, good decision and reasonable reasoning in the field. It is the knowledge that underlies the art of good guessing. ठीक है, ये बस ये की area है, art of good guessing. ये जरूर बोलना है आपको exam में. ठीक है, art of good guessing. तो देखो दो तरीके से पूछा जा सकता है आपसे, आपसे एक्सप्लिसिट टेसिट नॉलेज के बारे में पूछा जा सकता है, आपसे हो सकता है पूछा जाए किसके बारे में, रियलिस्टिक और योरिस्टिक में. आंसर में इतना ज्यादा चेंज आएगा ही नहीं. ठीक है, अगेन इन्फेरेंस इंजन क्या होगा, इन्फेरेंस का मतलब क्या, कंक्लूजन. ठीक है, अभी देखते हैं हम लोग इसकी जगह देखना, हम इस तरह से देखते हैं. सबसे पहले हम क्या देंगे, डेटा बेस देंगे, क्योंकि हमको भी नहीं पता करना क्या, तो हम इस सिस्टम में क्या करेंगे, डेटा बेस देंगे. नॉलेज बेस क्या है, पुराने एक्सपर्ट जो है ना वो बहुत सारा नॉलेज लिख के गए होंगे इसमें, तो उसका बेस बनता क्या होगा, उसके बेस को एनालाइज करते हुए, जैसे इसको सिमिलर सिचुएशन मैं दूंगा अभी डेटाबेस ऑफ फैक्ट्स में, तो वो क्या करेगा, उससे रिलेट करके आंसर दे पाएगा कि एक्सपर्ट होता तो ऐसा सोचता, बाकी तो तेरे हिसाब से सोच ले. ठीक है, काश ही एक्सपर्ट होता तो ऐसा सोचता. तो एक्सपर्ट सिस्टम बना क्यों रहे, क्योंकि एक्सपर्ट आज है कल नहीं है, कल हो सकता है उसको या तो बेटर ऑफर मिल जाए चला जाए ऑर्गेनाइजेशन छोड़ के, हो सकता है. ठीक है, हाँ ओके, देखना प्लीज देखना. तो सबसे पहले क्या होगा, डेटाबेस लेकर आएगा, डेटाबेस लेकर आएगा, यूजर इंटरफेस शुड बी फ्रेंडली. यूजर इंटरफेस में क्या करेगा, धीरे धीरे इंफॉर्मेशन मांगना स्टार्ट करेगा, तो डेटाबेस ऑफ फैक्ट्स में उससे इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना स्टार्ट करेगा यूजर इंटरफेस की मदद से. ठीक है, फिर क्या होगा, नॉलेज बेस में प्रोसेस होगा, फिर क्या होगा, नॉलेज बेस में प्रोसेस होगा. मतलब मैं सबसे पहले बोलूं तो ऐसा होगा, यूजर इंटरफेस की मदद से मैं क्या दूंगा, डेटाबेस. ठीक है, वो डेटाबेस नॉलेज बेस में क्या होगा, प्रोसेस जाके होगा, और फिर क्या होगा, इन्फेरेंस आएगा. क्या आएगा, इन्फेरेंस, और फिर क्या करेगा, एक्सप्लेनेशन. देखो इन्फेरेंस आया तो एक्सप्लेनेशन देना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैं एक्सपर्ट नहीं. ठीक है, और कंप्यूटर ने दे दिया एक डिसीजन, तो मेरे को पूछना तो पड़ेगा ना कि भाई क्या सोच के ऐसा डिसीजन लिया, क्योंकि बिकॉज माय डिसीजन एंड एक्सपर्ट डिसीजन विल नेवर मैच. ठीक है, तो नीचे कंक्लूजन के अंदर क्या देगा, एक एक इन्फेरेंस के साथ में एक एक्सप्लेनेशन भी देगा लिख के, कि ऐसा ऐसा हुआ था उस टाइम पे, एक्सपर्ट ने ऐसा ऐसा किया था, इस वजह से मैं ये डिसीजन दे रहा हूं, बाकी तेरी मर्जी. ठीक है, अगेन बिकॉज द स्ट्रक्चर इज इनस्ट्रक्चर्ड, इनस्ट्रक्चर्ड है इसलिए भी डिसीजन मेकर को रिप्लेस कर पाएगा क्या सिस्टम, नो. और देखना इसमें टाइप्स ऑफ एक्सपर्ट सिस्टम प्रॉब्लम डोमेन, कैसे कैसे प्रॉब्लम आते हैं एक्सपर्ट सिस्टम को. ठीक है, एक्सपर्ट सिस्टम्स आर डिजाइन टू डील विद इम्प्रिसाइज डेटा और प्रॉब्लम्स दैट हैव मोर देन वन सॉल्यूशन. ठीक है, मतलब एक ही आंसर नहीं है, टैक्स में एडवाइस देने के भी छह छह तरीके हैं. ठीक है, तो ऐसे केस में एक्सपर्ट चाहिए होता है कि सर आप किसी बड़े एक्सपर्ट से कंसल्ट करते हैं, मुझे तो ये भी ठीक लग रहा है, मुझे तो ये भी ठीक लग रहा है, मुझे तो ये भी ठीक लग रहा है, तो फिर आप क्या करते हो, बड़े एक्सपर्ट को बोलते हो. बड़ा एक्सपर्ट दूर की दुनिया दिखाता है आपको कि पांच साल बाद ये करेगा तो ऐसा भी हो सकता है, ये करेगा तो ऐसा भी हो सकता है, आप सोच ले आप क्या करना है. ठीक है, इस तरह की बात. यूजिंग अ टेक्निक कॉल्ड फजी लॉजिक, फजी लॉजिक मतलब कि मुझे कितना विश्वास है एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन पे. जैसे मैं जब डेटाबेस दे रहा हूँ, ठीक है, डेटाबेस दे रहा हूँ, तो मुझसे भी तो वो मांगेगा कि तुझे क्या लगता है क्या होगा, तो मैं बोलूंगा कि ये जो मैं इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, मुझे लगता है इतना इतना इसमें से ये चीज तो होगी, तो उसको वेटेज दे सकते हैं ना अकॉर्डिंगली. वेल मेकिंग डिसीजन द एक्सपर्ट सिस्टम विल गिव वेटेज टू दैट लॉजिक विच यू गिव अलॉन्ग विद द डेटाबेस. ठीक है, तो क्या बोल रहे हैं, यूजिंग अ टेक्निक कॉल्ड फजी लॉजिक एन एक्सपर्ट सिस्टम कैन डील विद इम्प्रिसाइज डेटा बाय आस्किंग फॉर अ लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस, कि तुमको कितना विश्वास है भाई, तुम डेटा दे रहे हो इम्प्रिसाइज है, डेटा मालूम नहीं ना कितना सही है कितना गलत है. ठीक है, तो बोल रहे हो तुमको कितना विश्वास है इस पर्टिकुलर डेटा में जो तुम मेरे को दे रहे हो. देन अ न्यूरल नेटवर्क यूजेस कंप्यूटर सर्किटरी टू सिम्युलेट द वे इन विच अ ब्रेन माइट प्रोसेस इंफॉर्मेशन. ठीक है, तो जैसे एक नॉर्मल ब्रेन करता है प्रोसेस वैसे ही. ठीक है, उसी तरह का नेटवर्क डिजाइन किसमें, एक्सपर्ट सिस्टम. ठीक है, एंड विल गिव अ सिमिलर आंसर. एक होता है एग्जाम्पल बेस्ड सिस्टम. ठीक है, अब इसमें भी तीन तरह के हैं एग्जाम्पल बेस्ड सिस्टम. एग्जाम्पल बेस्ड सिस्टम क्या करता है, एग्जाम्पल बेस्ड सिस्टम बोलता है कि प्रीवियस इंसिडेंट ढूंढता है कि कब पास्ट में ऐसा हुआ था. नॉलेज बेस है उसका, उस नॉलेज बेस को सर्च क्या करेगा, कोई पास्ट एग्जाम्पल कि जब ऐसी की ऐसी घटना हुई थी तो क्या किया गया था. ठीक है, तो वो अगर मिल गया तो एग्जाम्पल बेस्ड सिस्टम हो गया और उसके बेस पर आंसर देगा कि ये ऐसा हुआ था पहले तो ऐसा हुआ था, तो अब ऐसा हुआ है तो ऐसा कर लो. ठीक है, एक होता है रूल बेस्ड. रूल बेस्ड क्या होता है, इफ देन एल्स, सिंपल कि ये हुआ तो ये करना है अदरवाइज ये करना है, ये हुआ तो ये करना है अदरवाइज ये करना है, तो ये भी दिया हुआ होगा किसी एक्सपर्ट ने. ठीक है, तो अगर रूल बेस्ड सिस्टम है तो ऐसी चीजें होंगी उसके अंदर,
ठीक है, तो वो अपने आप क्या करेगा, कंडीशन देखेगा, उस कंडीशन से रिलेटेड आंसर देखेगा और प्रेजेंट कर देगा, ठीक है, और फ्रेम बेस्ड सिस्टम क्या करेगा, ठीक है, ऑर्गेनाइज कर देगा सारा डेटा, ठीक है, ऑर्गेनाइज कर देगा सारा डेटा, फ्रेम कर देगा पूरा डेटा, क्या कर देगा, फ्रेम कर देगा एक साथ, एक जैसा डेटा, जो भी रिलेटेड डेटा है सबको एक साथ लाके क्या करेगा, फ्रेम करेगा और वो डेटा दे देगा, ठीक है, एक ढंग के प्रेजेंटेशन में क्या कर देगा, डेटा दे देगा और बोल देगा कि डिसीजन ले ले, ठीक है, एग्जैक्टली, तो रिलेशन रिलेशन करता है ना, रिलेशन मैनेज करता है और एक साथ देता है, ठीक है, यस एग्जैक्टली, ठीक है, बिजनेस इंटेलिजेंस कल करते, मतलब कल, आज शाम को आ सकते हो क्या, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, कल मतलब कल फिर तो परसों हो जाएगा वो, है ना।